Hi everyone, good evening everybody. Let me know in the comment section if audio video is clear. Good evening everybody, welcome to the class, welcome to this special series that we have launched, Bharat Ke Superheroes. India's superheroes who changed the course of our freedom struggle by their efforts, by their participation. So today the third personality that we are going to study is Mrs. Sucheta Kriplani ji. Sucheta Kriplani ji ko to har koi janta hai, kafi famous rahi hain, hamari Bharat ki pehli female chief minister rahi hain. And that too, Uttar Pradesh ki, right? Former Chief Minister of Uttar Pradesh, first female Chief Minister in Azad Bharat or Free India, right? तो सुचेता कृपलानी जी जो हैं, काफी important personality है, इनका व्यक्तित्व काफी गहरा है, काफी bright है, तो इनको पढ़ के आपको motivation भी मिलेगा, plus prelims के लिए तो ये important है ही, ठीक है? UPSC prelims के लिए तो important है ही, आप इसको miss तो कर ही नहीं सकते हो किसी भी cost पे, right? इस पर्टिकुलर टॉपिक को जो हम कर रहे हैं. तो ये जो सीरीज हमने स्टार्ट की है, दिस सीरीज ऑफ इंडिया सुपर हीरोज दैट वी हैव स्टार्टेड, राइट, दिस इज गोइंग टू हेल्प यू अ लॉट इन GS पेपर 1, इन प्रीलिम्स एंड ऑल्सो इन एथिक्स पेपर एंड SA पेपर, इवन इन इंटरव्यू दिस सीरीज इज गोइंग टू हेल्प यू. और हम बात कर रहे हैं UPSC की, वी आर टॉकिंग अबाउट UPSC, राइट? सो लेट्स स्टार्ट, शुरू करते हैं अपनी क्लास. अगर आप लोग रेडी हो तो प्लीज लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन. क्लास शुरू करने से पहले एक छोटी सी अनाउंसमेंट है आप लोगों के लिए. आप लोग जानते हो 20 से 21 फरवरी 2021 को आपके ये अनअकैडमी समिट 2.0 हो रहा है. 20 and 21 फरवरी, इट्स अ फ्री 2-डे कॉन्क्लेव अनअकैडमी समिट, अ फ्री समिट वेर इन टॉप यू नो स्पीकर्स in India, the UPSC toppers, the IAS, IFS, IRS officers are coming live to interact with all of you to transform your UPSC CSE preparation journey, right? So without any delay, I have given you the link in the chat box. मैंने comment section में आपको link दिया है, फटाफट से उस पर क्लिक कीजिए, register कीजिए summit में, ठीक है? और इस summit का फायदा उठाइए, यह opportunity आप लोगों के लिए है, इसको miss मत कीजिएगा किसी भी cost पे. Do not miss this opportunity at any cost, I request you all. This is a free summit for all of you, जो कल भी होने वाली है, 21 फरवरी को भी होने वाली है ये summit, तो इसको please, you know, खोना मत इस अपॉर्चुनिटी को. आप ही की हेल्प होने वाली है इस अपॉर्चुनिटी से. यू नीड, यू विल बी यू नो इंटरैक्टिंग विद सो मेनी पीपल हु हैव देमसेल्फ्स क्लियर दिस एग्जामिनेशन, हु हैव एक्सपीरियंसेस ऑफ मेनी इयर्स इन दिस यू नो पर्टिकुलर फील्ड, ठीक है? तो ऐसा कम होता है कि जब इंडिया के टॉप स्पीकर्स जो यूपीएससी ऑफिसर्स है या चेयरमैन है यूपीएससी के, वो आपसे इंटरैक्ट करने आते हैं. आई हैव गिवन यू द लिंक, क्लिक ऑन द लिंक, रजिस्टर योर सेल्फ नाउ, ओके? सो नाउ लेट्स स्टार्ट विद सुचेता कृपलानी जी. सुचेता कृपलानी जी के पर्सनालिटी के बारे में, उनके इंपॉर्टेंट रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में, उनके एफर्ट्स और उनके कॉन्ट्रीब्यूशंस के बारे में पढ़ते हैं. वेन वी टॉक अबाउट सुचेता कृपलानी जी, शी इज ऑल्सो, शी वॉज बॉर्न यू नो इन अम्बाला, दैट इज इन पंजाब, अब तो ये हरियाणा में आ गया है, ठीक है? शी इज एन इंडियन फ्रीडम फाइटर एंड ऑल्सो पॉलिटिशियन, बिकॉज शी बिकेम द फोर्थ चीफ मिनिस्टर ऑफ उत्तर प्रदेश, द फर्स्ट फीमेल चीफ मिनिस्टर ऑफ फ्री इंडिया. And she was India's first woman chief minister, serving as the head of UP government from 1963 to 67. UP ki chief minister rahi hain, UP ko apne command mein inhone rakha. And she belonged to a Bengali Brahmo family. Her father Surendranath Majumdar, he was a medical officer, right? Aur medical officer British India mein ye jo job hoti thi, MO ki ya MR ki ya medical officer ki, transferable job rehti thi. So that is why she also attended a number of schools because of the transferable nature of job of her father. And she earned her final degree in masters in history from St. Stephen's College in Delhi. St. Stephen's College in Delhi set to produce large number of civil servants. Jesus and Mary College, St. Stephen's College, Hindu and Hansraj College. ये ऐसे colleges हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा civil servants निकल कर आते हैं, right? तो Delhi का जो St. Stephen's College है, वहीं से इनकी पढ़ाई हुई है. This was a time when the country's atmosphere was charged with nationalist sentiments and freedom struggle was gaining momentum. And that is when she decided to participate in the Indian freedom struggle, right?
लेट्स स्टडी फर्दर. शी वॉज नॉट बॉर्न विद अ स्टीली विल. देखो आपको लगता होगा अरे फ्रीडम फाइटर्स हैं तो कितना जज्बा होगा, बचपन से ही कितने स्ट्रांग होंगे, कमिटेड होंगे. ऐसा नहीं होता, ठीक है. हमारे जो सर्कमस्टांसेस होते हैं ना, वो हमको मोल्ड करते हैं, हमको चेंज करते हैं. वी आर अ प्रोडक्ट ऑफ आर सर्कमस्टांसेस. हमारी लाइफ में जो एक्सपीरियंसेस होते हैं वो हमको मोल्ड करते हैं, आर एक्सपीरियंसेस मोल्ड्स अस, राइट. सो सिमिलरली सुचेता कृपलानी जी ऑल्सो वॉज नॉट बॉर्न विद अ वेरी स्टीली विल, विद अ वेरी एग्जेम्पलरी लीडरशिप क्वालिटीज. शी वॉज अ रादर वेरी शाई चाइल्ड, वेरी सेल्फ कॉन्शियस अबाउट हर अपीयरेंस, अबाउट हर इमेज. अपने अपीयरेंस को लेकर, अपनी इमेज, अपने इंटेलेक्ट को लेकर काफी सेल्फ कॉन्शियस रहती थी, काफी वल्नरेबल रहा करती थी, शाय थी, बहुत ज्यादा शर्मीली थी. एंड दैट शी हैज मेंशनड इन हर बायोग्राफी आल्सो, एन अनफिनिश्ड ऑटोबायोग्राफी. एंड शी आल्सो, यू नो, इट वाज द एज व्हेन शी वाज ग्रोइंग अप. एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम फ्रीडम स्ट्रगल वॉज गेनिंग मोमेंटम. जब इनका जब ये बड़ी हो रही थी, फ्रीडम स्ट्रगल एकदम इंक्रीज हो रहा था, अपने चरम सीमा पर था. उस फ्रीडम स्ट्रगल ने इनकी पर्सनैलिटी को शेप किया है. Okay, in her autobiography, she recounts how as a 10-year-old, she and her siblings had heard their father and his friends talk about Jallianwala Bagh massacre, because of which she became very angry. इनकी लाइफ में, देखो हम सबकी लाइफ में ना एक इवेंट ऐसा होता ही होता है जो हमें पूरी तरीके से झकझोर कर रख देता है, पूरी तरीके से शेकअप कर देता है फ्रॉम our वेरी roots. ठीक है, इन everybody's लाइफ there इज वन सच इवेंट दैट shakes up, ठीक है, दैट shakes up our soul. कोई भी इवेंट हो सकता है वो हमारी लाइफ में. इनकी लाइफ में वो इवेंट था जलियांवाला बाग मैसेकर का. व्हेन शी वाज शेक्ड अप, शी वाज शेकन अप टू हर रूट्स, टू हर कोर, राइट. एंड दैट इज हाउ शी स्टार्टेड इम्बाइबिंग दिस फीलिंग ऑफ बिकमिंग अ फ्रीडम फाइटर. शी वॉज नोन एज इंडियन फ्रीडम फाइटर एंड एज वेल एज ऑल्सो अ पॉलिटिशियन. शी बिकेम इंडियाज फर्स्ट वुमन चीफ मिनिस्टर हु हैज हैंड राउंड एज द हेड ऑफ द उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट फ्रॉम 1963 से 67 इन्होंने उत्तर प्रदेश की कमान अपने अंडर संभाली थी. शी वॉज बॉर्न इन अम्बाला. शी बिलोंग टू अ बंगाली फैमिली दैट वी हैव स्टडीड. नाउ सुचेता कृपलानी जी, she took education from Indraprastha College and St. Stephen's College, that is in Delhi, and then she joined BHU, that is the Banaras Hindu University, as a lecturer. तो एक lecturer, देखो आपने देखा होगा अभी तक हमने यही पढ़ा है, जितने freedom fighters हैं वो educators रहे हैं अपनी life में. In class one, today's first class also, I told you that every freedom fighter has been an educator also. Because देखो अगर आप लोगों के ऊपर अपनी सोच को थोपोगे तो लोग उसे accept नहीं कर पाएंगे और आप change नहीं ला सकते society में ऐसे, ठीक है. आप change society में तभी ला सकते हो जब आप लोगों को aware कर सको, उनके आसपास क्या गलत हो रहा है आप उनको एहसास दिला सको, right? तो उसके लिए आपको एक teacher बनना जरूरी है, ठीक है. टीचर जरूरी नहीं है बाय डिग्री यू कैन बिकम अ टीचर, विदाउट डिग्री ऑल्सो यू कैन बिकम अ टीचर. हमारे फ्रीडम फाइटर्स के पास कोई बहुत बड़ी डिग्रीज नहीं होती थी, ठीक है, बट स्टिल दे वर एन एजुकेटर. वाई? बिकॉज ऑफ देयर लाइफ एक्सपीरियंसेस, देयर नॉलेज, दे वॉन्टेड टू ब्रिंग एन अवेयरनेस इन द कंट्री, राइट. सो दे ऑल स्टार्टेड आउट एज अ लेक्चरर. इन 1936 सुचेता कृपलानी केम इन टू कॉन्टैक्ट विद द कम्युनिस्ट लीडर आचार्य कृपलानी. And she also married him. Acharya Kriplani से इनकी शादी भी हुई थी. She joined in the Indian National Congress and then participated in the Indian Freedom Movement as well. Okay? Now ये तो बात हो गई Indian Freedom Movement की. Independence के बाद क्या हुआ? इनका major जो role है वो start होता है Independence के बाद. Her main role starts after Independence. So what was her role after Independence? In 1946, on Gandhiji's advice, Sucheta Kriplani was allotted organizing secretary of Kasturba Gandhi National Memorial Trust. इनको organizing secretary का role मिला Gandhiji के advice पर, ठीक है. और ये किसकी secretary थी? Kasturba Gandhi National Memorial Trust की secretary थी. Because of this position of becoming an organizing secretary, she had to travel all over India with Thakur Bapa, who had also been chosen as secretary of the trust. So Thakur Bapa और आपके Sucheta Kriplani जी दोनों ही all over India travel कर रहे थे. And it was the same year that Gandhi ji has sent Dada Kriplani to Naukhali by following the communal holocaust that had been, that had caused mayhem over there. तो यहाँ पर क्या हुआ? दादा कृपलानी जी गए हुए थे नाउखाली,
ठीक है, जहां पर जो कम्युनल फाइट हो रहा था, होलोकॉस्ट मतलब जो कम्युनल वायलेंस चल रहा था उसको संभालने के लिए. इन 1942 ही टुक पार्ट इन द रिनाउंस इंडिया मूवमेंट अलोंग विद अरुणा असफ अली एंड उषा मेहता. तो हमने अभी तक उषा मेहता जी के बारे में पढ़ा है, ठीक है, उषा मेहता जी के बारे में हमने पढ़ा है बिकॉज शी इन द सेकेंड क्लास वी स्टडीड अबाउट हर, ठीक है, बिकॉज शी वॉज हैंडलिंग द सीक्रेट कांग्रेस रेडियो. अरुणा असफ अली के बारे में हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे. शी वॉज द वन हु होस्टेड राइट द इंडियन नेशनल फ्लैग इन द ग्वालियर टैंक मैदान इन मुंबई इन महाराष्ट्र ड्यूरिंग द क्विट इंडिया मूवमेंट, राइट. तो वहां पर इट पब्लिक बिकॉज 1946 वॉज द वेरी ग्रेव ईयर, कम्युनल वायलेंस वर एट इट्स पीक. 1946 एक ऐसा टाइम पीरियड है जब कम्युनल वायलेंस अपने चरम सीमा पर था. तो उस वक्त ये सारे फ्रीडम फाइटर्स देश के अलग अलग पार्ट्स में लोगों को समझाने में लगे हुए थे. एंड ड्यूरिंग द पब्लिक वायलेंस सुचेता कृपलानी वेंट टू नवखाली विद गांधी जी, वर्कड वेरी हार्ड टू कंट्रोल द सिचुएशन, टू कंट्रोल द कम्युनल वायलेंस. एंड शी इंसिस्टेड ऑन गोइंग अलॉन्ग विद गांधी जी एंड दादा कृपलानी, राइट. उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि आप ऐसा करो कि गांधी जी के साथ मैं चली जाती हूँ कम्युनल वायलेंस को कंट्रोल करने के लिए और दादा कृपलानी जी वापस आ जाएं, ठीक है. एंड शी स्टार्टेड सर्विंग द पीपल, शी स्टार्टेड गाइडिंग पीपल, मेकिंग देम अवेयर ऑफ हाउ रॉन्ग, व्हाट रॉन्ग दे आर डूइंग. शी वॉज अ वेरी गुड कोऑर्डिनेटर, ठीक है, काफी बढ़िया कोऑर्डिनेटर थी. इसीलिए गांधी जी एंड दादा कृपलानी जी यूज टू यू नो ऑलवेज गिव चांस टू सुचेता कृपलानी जी इन द सिचुएशंस ऑफ वायलेंस. वायलेंस जैसी कोई भी सिचुएशन होती थी ना तो हमेशा सुचेता कृपलानी जी का नाम लिया जाता था क्योंकि वो बहुत ही बढ़िया कोऑर्डिनेटर और बहुत ही बढ़िया कम्युनिकेटर थी, ठीक है. शी वॉज वेरी गुड इन कम्युनिकेशन एंड शी वॉज वेरी गुड इन कोऑर्डिनेटिंग थिंग्स, मैनेजिंग थिंग्स, हैंडलिंग थिंग्स, राइट. सो ओवर हियर सुचेता कृपलानी जी शी हेल्प्ड मेनी सीनियर लीडर्स ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस टू ऑर्गेनाइज मेनी यू नो असेंबलीज, मेनी मीटिंग्स ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है. एंड ऑल्सो शी वॉज रनिंग मेनी कैंपेन्स इन द पोलिटिकल एरिना अलॉन्ग विद हर हस्बैंड. अपने हस्बैंड के साथ साथ काफी कैंपेन्स में भी पार्टिसिपेट किया सुचेता कृपलानी जी ने. शी वॉज अ सुपीरियर पार्लियामेंटेरियन एंड वेरी एलोक्वेंट इन द लोकसभा डिबेट्स. डिबेट्स में जब भी लोकसभा में जब भी डिबेट्स होती थी सुचेता कृपलानी जी का नाम हमेशा रहता था, राइट. जैसे कि अभी आज के टाइम पे आप देखोगे यू नो मिसेज मोइत्रा, शी इज वेरी एलोक्वेंट स्पीकर, राइट. स्मृति ईरानी जी काफी एलोक्वेंट स्पीकर है. इसी तरीके से हम देखेंगे सुचेता कृपलानी जी के आगे कोई टिक नहीं पाता था व्हेन शी यूज टू स्टैंड अप इन डिबेट्स. शी वॉज अ वेरी एलोक्वेंट स्पीकर, राइट. यहां तक पॉइंट क्लियर हो गया. नाउ ओवर हियर यू हैव टू रिमेम्बर दैट शी ऑल्सो वॉज ग्रांटेड द पोजिशन ऑफ चीफ मिनिस्टरशिप ऑफ उत्तर प्रदेश, ठीक है. अब यहां पर हुआ क्या, सीबी गुप्ता जी हर इलेक्शन में हर वोट हार चुके थे तो उनकी जगह उनको हटाकर सुचेता कृपलानी जी जीती मैक्सिमम वोट्स के साथ और उनको उत्तर प्रदेश का चीफ मिनिस्टर बनाया गया. एंड व्हेन शी बिकेम द चीफ मिनिस्टर ऑफ यूपी शी डिड अ वेरी गुड जॉब. शी शोड हर सेल्फ टू बी अ वेरी वेरी वेल ऑर्गेनाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटर एंड ऑल्सो वेरी एबल पॉलिटिशियन. शी वॉज इंटेलिजेंट, हार्ड वर्किंग, शी हैड अ वेरी स्ट्रांग हैबिट ऑफ रीडिंग. देखो ये बात याद रखना, जब आपके अंदर रीडिंग की हैबिट इंकलकेट हो जाती है, राइट, तो आपका नॉलेज बेस ऑटोमेटिकली एक्सपैंड करने लगता है. आजकल तो पॉडकास्ट का जमाना है, राइट, बट फिर भी इस जमाने में भी, पॉडकास्ट के डिजिटल जमाने में भी, अगर आप रीडिंग हैबिट अपनी कल्टिवेट करते हो दैट एक्सपैंड्स योर वोकैबुलरी एंड ऑल्सो योर नॉलेज बेस, राइट. तो आपकी रीडिंग हैबिट्स आपकी राइटिंग हैबिट्स को अफेक्ट करते हैं, आपकी रीडिंग हैबिट्स आपकी डिबेटिंग प्रैक्टिसेस को अफेक्ट करते हैं, आपकी रीडिंग हैबिट आपकी स्पीच को भी अफेक्ट करते हैं, ठीक है. ये इम्पैक्ट आता ही है, ठीक है. सो शी वॉज अ वेरी ऑनेस्ट एंड ट्रूथफुल पर्सन ऑल्सो, ठीक है. उनको काफी यू नो आप बोल सकते हो एबल चीफ मिनिस्टर के तौर पर आज भी याद किया जाता है. She is remembered till today. So far we have studied that Sucheta Kriplani ji, she came from Haryana. She celebrated her role in Quit India movement in 1942, responsible for establishing women wing in INC. ये important point है you know prelims के लिए. 1940 में इन्होंने Indian National Congress में women wing establish किया था. And she was the first woman chief minister of India. She took over the office from Chandra Bhanu Gupta, who lost the elections, and she won the elections with majority of votes in 1963. ठीक है, यहां तक पॉइंट्स क्लियर हो गए आप लोगों को तो फटाफट से मुझे बताएं. इफ द पॉइंट्स आर क्लियर लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन. ऑल राइट, पॉइंट क्लियर है. नाउ रोल एज अ फ्रीडम फाइटर, इनका रोल फ्रीडम फाइटर स्वतंत्रता जो सेनानी है उस तौर उस यू नो पैरामीटर पे किस तरीके का था. सो शी टुक पार्ट इन क्विट इंडिया मूवमेंट विद अरुणा असफ अली एंड उषा मेहता.
शी कोटेड इम्प्रिजनमेंट फॉर टेकिंग पार्ट इन फ्रीडम स्ट्रगल. तो इम्प्रिजनमेंट उषा मेहता अगर अरेस्ट हुई थी तो आपकी सुचेता कृपलानी जी भी अरेस्ट हुई हैं. एंड ड्यूरिंग द कम्युनल वायलेंस आई टोल्ड यू शी वेंट टू नोखाली विद गांधी जी. शी ट्राइड टू पैसिफाई द कम्युनिटीज, मेक देम अवेयर ऑफ वॉट दे आर डूइंग, वॉट इज राइट एंड वॉट इज रॉन्ग. एंड शी वॉज जनरल सेक्रेटरी ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस फ्रॉम 1958 टू 60 एंड चीफ मिनिस्टर ऑफ यूपी फ्रॉम 1963 टू 67. सुचेता कृपलानी वॉज इन द वर्ड्स ऑफ इंदिरा गांधी अ पर्सन ऑफ रेयर करेज एंड कैरेक्टर हु ब्रॉट क्रेडिट टू इंडियन वुमनहुड. तो देखो अभी हमने पढ़ा था कुछ मिनट पहले कि सुचेता कृपलानी जी जब छोटी थी तो बहुत शाय थी एज अ पर्सन. शी वॉज वेरी शाय एंड वेरी कॉन्शियस अबाउट हर इमेज, अबाउट हर लुक्स, एवरीथिंग एल्स, राइट. बट एज शी ग्रू अप द जलियांवाला बाग मैसेकर यू नो मोल्डेड हर थिंकिंग, ट्रांसफॉर्म्ड हर एज अ पर्सन. एंड देन इन द वर्ड्स ऑफ इंदिरा गांधी जी herself, she said that Sucheta Kriplani ji is a person of rare courage. तो इनका transformation देखो, एक शर्मीली बच्ची से इनका transformation हुआ है एक rare courageous woman के तौर पर, के personality पर. बस एक इनके life में event था जलियांवाला बाग massacre जिसके बारे में सुनने के बाद इनकी पूरी life change हो गई. She just dedicated herself to this mission of you know freeing India from the clutches of Britishers. Okay. So she also is a person who empowered the womanhood by creating separate women wing in the Indian National Congress. This was a very strong personality, Sucheta Kriplani ji. I hope you enjoyed today's class. Agar aapke koi bhi doubts hain, aap mujhse comment section mein pooch sakte ho. I'll be replying to your doubts as well. We are wrapping up this session. Thank you everybody for participating in the club. It was a wonderful experience teaching you all about Sucheta Kriplani ji.